नमस्कार संस्कृति टीचर यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम दस षष्ठी कक्षा का दशम पाठ कृषिका कर्मवीरा का अर्थ देखने वाले हैं सूर्य स्तप तुम वा वर्षंतु विपुलम जलम कृषिका कृषिको नित्यम शीत काले कर्मठ चाहे सूरज तप जाए या बादल अत्यधिक जल बरसाएं किसान तथा उनकी पत्नी रोज सर्दी में भी कार्य करते हैं ग्रीष्मे शरीरे सस्वेदं शीते कंपमयं सदा हलेन च कुदालेन तौ तो क्षेत्राणि कर्षत गर्मी में शरीर पसीने से भरा हुआ है और ठंड में सदा कांपता रहता है फिर भी हल और कुदाल दोनों खेतों में जो खेतों को जोतते जोतते रहते हैं पादयोर्न पादत्राणे शरीरे वसनानिनो निर्धनम जीवन कष्ट सुखम दूरे ही तिष्ठति पैरों में जूते नहीं है शरीर पर कपड़े नहीं निर्धन कष्टों से भरा जीवन सुख से सदा दूर ही रहता है गृह जीर्णन वर्षा सुष्टि वारयुत क्षम तथापि कर्मवीर न नश्यति टूटा फूटा घर वर्षा का जल रोकने में असमर्थ है फिर भी किसानों की कर्मनिष्ठा समाप्त नहीं होती है तो यो क्षमेण क्षेत्राणि सस्यपूर्णानि सर्वदा धरित्री सरसाजाता या शुष्का कंटकावृता उनके परिश्रम से खेत सदा फसलों से भर जाते हैं वह धरती हरी भरी हो जाती है और कांटों से भरी थी कामत्रफलम दुग्धम तत्वा सर्वेभ्य एवतौ सुधा तृषाकुल नित्यम विचित्र जनपालको सब सबको सब्जी अन्न फल दूध देते हैं रोज भूख प्यास में रहने वाले वे विचित्र जनपालक है धन्यवाद भाषा संबंधी वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए